ये बच्चे के पेरेंट्स की कंप्लेन है कि बच्चा बार बार हिचकियां लेता है, तो क्या ये कोई घबराने वाली बात है? नहीं पेरेंट्स, क्या होता है कि लंग्स और पेट के बीच में एक मसल रहता है जिसको डायफ्राम कहते हैं। तो जब भी बेबी फीडिंग करता है तो थोड़ी बहुत जो एयर है वो अंदर जाती है और डायफ्राम का इतना मैच्योरिटी नहीं होता है, जिसकी वजह से हिचकियां ट्रिगर हो जाती है। ये एकदम ही नॉर्मल है, इसमें घबराने वाली कोई भी बात नहीं है। पर अगर बेबी को हिचकी आ रही है तो आपको ध्यान क्या रखना है कि हर फीडिंग के बाद बेबी को बर्पिंग करवाना है। अगर आप बॉटल फीडिंग करवा रहे हो तो ध्यान रखें कि 2 से 3 ड्रॉप्स ही जाने चाहिए। बहुत ही ज्यादा फीडिंग जाने से भी बच्चे को ऐसा हो सकता है। और अगर उससे भी हिचकियां सही नहीं हो रही है तो बच्चे को थोड़ा टमी टाइम दे, जिससे सही हो जाएगा। ये वीडियो हर पेरेंट्स के साथ जरूर शेयर कीजिए और ऐसी ही और इन्फॉर्मेशन के लिए हमें फॉलो कीजिए। थैंक यू।